तो हेलो दोस्तों, आज हमारा शुक्ले की मशीन पर चौथा दिन है और आज हमारी मशीन चल रही है गांव टोकरा में। और गाइस ये देख सकते हैं हमारा आइसर को, आप क्या लुक दे रहा है भाई। AK-47 भाई इसका नाम रखेंगे, AK-47। और सभी भाई बताओ कमेंट में भाई अपना आइसर का क्या नाम रखें, और भाई न्यू हॉलैंड का भी बता देना। दोनों का भाई देखते हैं क्या नाम रखना है। और ये देखो न्यू हॉलैंड के शुक्ले की कटिंग, और ये हमारा पानी